अगर ये चिड़िया किसी भी चीज को लगातार 100 बार खाने की कोशिश करे तब भी केवल 1-2 बार ही उस चीज को खाने में सफल होती है, क्योंकि इसका सक्सेस रेट इतना होता है जितना लोगों का अपनी जेब पर भरोसा, यानी कि ना से भी थोड़ा कम। और फिर तो ये चिड़िया बिना कुछ खाए जल्दी ही भगवान के पास सलट जाती होगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता। और फिर तो ये बिना खाने के जीती कैसे है बताओ। दरअसल इसमें इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये 100-200 बार कोशिश बहुत ही कम टाइम में कर देती है और खाने को मजे ले लेके खाती है।